أذان کا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا صدق الله العلي العظيم. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. نبی تو مومنین سے خود ان کی جانوں سے بھی بڑھ کر حق رکھتے ہیں، کیونکہ وہ گویا امت کے مہربان باپ ہیں اور ان کی بیویاں گویا ان کی مائیں ہیں، اور مومنین و مہاجرین میں سے جو لوگ باہم قرابت دار ہیں کتاب خدا کی روح سے، غیروں کی نسبت ایک دوسرے کے ترقے پر زیادہ حقدار ہیں. مگر جب تم اپنے دوستوں کے ساتھ سلوک کرنا چاہو تو دوسری بات ہے. یہ کتاب خدا میں لکھا موجود ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آغاز ہے مالک کل جہاں کے نام سے، اور سلامتی ہو ذوات مقدسہ پہ، درود و سلام ہو معراج ادب ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ کے محفوظ و معصوم ان الخطا خانوادے پر. میں زانو ادب طے کرتا ہوں ان نفوس قدسیہ کے سامنے جو مومنین کے لیے مشعل راہ ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین. میں نوکر صحابہ کا جو خادم ہیں پنج تنے پاک کے، میں سلام بھیجتا ہوں ان تمام مرجع خلائق فیض عام جاری کیے ہوئے تمام صاحبان روضہ اور صاحبان مزار، اولیاء اوسیا، درود بھیجئے ثواب ملے گا، سلام بھیجئے جواب ملے گا. میں آپ کا میزبان آغا شیرازی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں سچ نیوز کی اسکرین سے مرحبا رمضان کی خصوصی نشریات، اور آج 11ویں سحر ہے اور ہم مرحبا سحر پہ موجود ہیں. اور آج بھی ہم نے علم و عمل سے ہی اپنی ابتدائیہ دینا ہے، اس کے بعد پھر ہم قرات کے مقابلے کی جانب بڑھیں گے، اور پھر اس کے بعد ہمارے سیگمنٹس آتے رہیں گے. لیکن جو پہلا ہمارا پڑاؤ ہوتا ہے اس میں خصوصی طور پر ہم بات کرتے ہیں، ایک موضوعاتی گفتگو ہوتی ہے. آج کی گفتگو دراصل وہی تسلسل ہے جو گزشتہ روز ہم ذکر کر رہے تھے، اور ذکر کیا تھا، ذکر مقدس تھا، اور ایک کیفیت تھی جس میں ہم بات کر رہے تھے. علماء کرام بھی ہم نے وہی مدعو کیے ہیں جو کل تھے، یعنی گویا یہ کل کے روز کی گفتگو کی کنٹینیوٹی ہے. خاتون اول اسلام کی، ام الیتامہ، طاہرہ، صدیقہ، ملکۃ العرب، حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا عنوان ہے، اور آج ہم بحیثیت ام المومنین ان کا ذکر کریں گے، اور پھر ساتھ ہی ان کا ایک بہت بڑا حوالہ کہ وہ مادر ہیں سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی. تو آج دو بیویوں کا ذکر ہوگا، اور یقینی طور پر ہم اپنے دامن میں وہ سب کچھ سمیٹ لیں گے
जो फयूज़ व बरकात के उनवान से भी होगा और इल्म व अमल के उनवान से भी होगा। बहसियत ज़ौजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा का किरदार, उस पर रोशनी डाली जाएगी और ख़वातीन के लिए मिशल राह ये किरदार वाज़े किया जाएगा कि कैसे सऊबतें उठाई उस खातून ने जो एक बिजनेस वूमन थी और मुश्किलात तो दूर की बात, तमाम उम्र आसानियों में गुजारी थी। शाब अबी तालिब का वो दौर और फिर उसके बाद उसी सख्ती के दौरान उनका विसाल, ये तमाम वाक़यात हम यहाँ आप तमाम नाज़रीन से शेयर करेंगे। साथ ही साथ मैं एक मरतबा फिर गुज़िश्ता रोज़ के हमारे मेहमान, उनका तारुफ आपसे करवा दूँ, मुफ्ती नूर मोहम्मद रहमानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बारकल्लाह। और इनके हमरा हमारे दूसरे मेहमान हैं अल्लामा सैयद जवाद हुसैन आबिदी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आज सना के उनवान से अपनी आवाज़ से इमामत करेंगे, हमारी समातें उनकी मुक्तदी होंगी। नवीद मजहर हमारे साथ मौजूद हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और ख़ास तौर पे सैयद मोहम्मद याया जाफरी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। एक मरतबा फिर आपका इंतखाब बहुत अच्छा था, कुरान मजीद की तलावत का शरफ़ आपने हासिल किया और हमने सुनने की सआदत हासिल की। इस मौजू पर गुफ्तगू करते हुए न जाने क्यों मेरे जी में ये ख़्याल आता है कि क्या ही अच्छा हो जाए कि इस वतन अज़ीज़ में बिलखसूस व बिलमूम पूरी दुनिया भर में जहाँ जहाँ अहले ईमान ख़वातीन मौजूद हैं, वो अगर एक मरतबा हज़रत ख़दीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का जो किरदार है उसकी तरफ निगाह कर लें तो शायद ज़िंदगियाँ बिल्कुल ख़ूबसूरत तरीन हो जाएँ, अज़वाजी ज़िंदगी भी। और इस अज़वाजी ज़िंदगी के लिए जो उनका किरदार है वो यकीनन हमारे लिए रोल मॉडल है, हमारी बहनों के लिए, हमारी माओ बेटियों के लिए। तो आज सबसे पहले हम अलावा सैयद जवाद हुसैन आबदी साहब आपसे आगाज़ करते हैं बात का, कि मैं यहाँ से इब्तदा करता हूँ कि ये जो साथ है हज़रत ख़दीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, बहसियत ज़ौजा जब आप घर में एक कंपेनियन हैं, पार्टनर हैं, तो वो किरदार कैसा था? और रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तमाम अरसा जब तक जनाब खदीजा हयात रहीं दूसरा अक़द ना करना, ये क्या लॉजिक थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा अम्मा बाद। यकीनन इस सवाल के जवाब के लिए हमें जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा की ज़िंदगी को थोड़ा सा इससे पेशतर जाकर देखना पड़ेगा। अगर आप गौर फरमाएं, जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा का जो हुजूर से रब्त और ताल्लुक और एक ईमानी और एक कल्बी जो इर्तिबात था, वो यकीनन इस कैफियत का था कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जनाब खदीजा का अक़्द मुबारक नहीं हुआ था, ये बात भी तारीख़ में मौजूद है कि जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा ने अक़्द का पैगाम खुद रसूल अल्लाह को भिजवाया है। क्या अगर वैसे देखें राइज तौर पर तो लड़के का रिश्ता भेजा जाता है, यानी एक तरह से ये भी एक जो है वो इस्लाहे माशरा है, एक रस्म की इस्लाह है कि ऐसा भी हो सकता है। जी, ऐसा भी हो सकता है, ये कोई कुरान की आयत नहीं है कि लड़का ही रिश्ता लेकर जाएगा, लेकिन एक राइज चीज़ जो है वो यही है। लेकिन यहाँ एक हिकमत है, जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा अगर रिश्ता खुद ना भेजती और हुजूर का रिश्ता हजरत अबू तालिब लेकर जाते तो कोई कमज़र्फ, कोई पस्तज़ात, कोई घटिया हामिल ये कह सकता था कि खदीजा की दौलत देखकर शायद मोहम्मद का निकाह अपने भतीजे का निकाह चाचा ने वहां कर दिया है। चुनांचे परवरदिगार को इस आने वाले इल्ज़ाम को भी दूर करना था, उस वक्त हजरत खदीजा ने अपना रिश्ता खुद भेजा है। और जिस वक्त खुतबा निकाह हुआ है तो वो जुमला काबिल गौर है, हजरत अबू तालिब जो खुतबा निकाह पढ़ा रहे हैं उस जुमले के अंदर हजरत अबू तालिब कह रहे हैं और वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं, व इन्नल माला विल्लुन ज़ाइलुन व इन्ना लहू नबउन अज़ीम, के माल तो चलता फिरता साया है, आज किसी के साथ है, कल किसी के साथ है। और मेरे भतीजे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नबाए अजीम यानी अल्लाह ने नबूवत रखी हुई है। चुनाचे खुतबे में ही इस बात को क्लियर कर दिया गया कि हम यहाँ पर जो रिश्ता कर रहे हैं वो दौलत की वजह से नहीं कर रहे हैं। एक ऐसी औरत, एक ऐसी खातून कि जिसकी दुनिया भर में तिजारत हो रही थी, वो जब ईमान लेकर आती हैं और जब इस कैफियत में आती हैं, और ये भी शरफ़ हासिल है कि रूए अर्ज पर सिन्फ़ निस्वा में सबसे पहले जिस शख्सियत ने अपने ईमान को जाहिर किया, मैं अपने लफ्ज की तरह तसी करूं, ईमान लाता वो है हालत ईमान में ना हो। ये वो बीवी है कि जिसने ईमान के मनाजिर खुद देखे, जब अपने गुलाम मैसरा को भेजा है और बड़े इश्तियाक से पूछती है कि तुमने रस्ते में आका करीम के क्या मामला देखे, तो वो कहते हैं कभी मैंने देखा जहाँ जा रहे हैं वहाँ बादल साया कर रहा है, जहाँ बैठ रहे हैं पत्थर नरम हो जाता है, दरख्त साया कर रहा है। चुनाची के सारे मामला हजरत खदीजा के इल्म में तो थे, वर्का बिन नौफल का मामला वो सब इल्म में था, लेकिन उसके बाद जब अब वो कैफियत देखी तो ईमान लें। और अब आपके जुमले के सवाल के तौर पे आ रहा हूँ,
अब जब उस घर में आती हैं तो अब अपना वो सारा फाइनेंशियल स्टेटस इतना जानने के बावजूद कि सारी दौलत मेरी चल रही है, अब जब घर में आई हैं तो एक शरीक हयात के तौर पर आती हैं और आने के बाद फरमाती हैं, ए मेरे शरीक हयात, ए मेरे रसूल, ए मेरे आका व मौला, जो कुछ आज से मेरा था वो सब अब आपका हो गया है। इस रिश्ते की पायदारी ये है। जब तक लड़की ये समझती रहेगी कि मैं बड़ी अमीरजादी हूँ और मैं अब शरीक हयात जब बन गया, जो आपका है वो इनका है। चुनाचे जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा ने सब कुछ अपना, बल्कि मैं तो ये कहूंगा वो अपना क्या, वो था ही सब कुछ हुजूर क्या का। कहने सब भाई हुजूर वो भी हुजूर का था और वो जो अकीदा था वो भी पहले से मौजूद था। यहाँ ऐलान किया जा रहा था, सिर्फ इजहार किया जा रहा था। हम भी इसका इजहार कर रहे हैं रिजा अलमाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके खानवादे से। एक मुख्तसर सा वक्फा मरहबा साहब जारी है। बख्शिश का महीना मर जेरे हमारे मरहबा नाज़रीन, मरहबा सहर के साथ मैं आपका मेज़बान आगा शिराज़ी। और अब मरहला आ गया है हुस्न क़िरात के मुकाबले का, और मैं आपको बताना चाह रहा था क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें मख्फी होती हैं जो ब्रेक के दौरान होती हैं और वो आप तक नहीं पहुंच पाती, लेकिन चूंकि मैं आपको अपना समझता हूं तो सारी चीज़ें बताए देता हूं। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती नूर मोहम्मद रहमानी साहब। तो जितना अरसा हम ब्रेक पे थे, हम जो है वो अपने कुलूब को मुनवर कर रहे थे और आप तिलावत फरमा रहे थे, तो तिलावत का ही उनवान है। अब आपके लिए जो यहाँ पर कारी हजरात मौजूद हैं, जो मुकाबला हुस्न क़िरात के लिए मौजूद है, उसमें सबसे पहले हमारे साथ कारी अमीर हमज़ा फैज़ान मदीना पुरानी सब्ज़ी मंडी मौजूद है। मैं चाहूँगा कि हमारे जो मुनसिफिन ज़ी वक़ार हैं जनाब कारी मोहम्मद फैसल महमूद बड़ाइश साहब और कारी सैयद मोहम्मद याया जाफ़री साहब, आपकी इजाज़त से पहले कारी को। जी बिस्मिल्लाह। भाई इख्तसार के साथ दो मिनट के अंदर आपने जो है वो इसको मुकम्मल करना है, आयात का ऐसे ही आप इंतखाब कीजिए। बिस्मिल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا صدق الله العظيم ما شاء الله قاري محمد عمر مدرسة معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ आप आएंगे और आप देख रहे हैं कारी साहब, आप भी यहाँ पर किरात कर रहे थे मुफ्ती साहब, मुफ्ती नूर मोहम्मद रहमानी साहब, कितनी खूबसूरत बात है कि इन बच्चों का तारुफ़ कुरान से है और तिलावत जो है वो इनका शौक़ भी है, ज़ौक भी है। और मैं तो समझता हूँ उन मदारिस के जो मोहतमिम हैं, जो उसके मदरसिन हैं, उन सब के लिए बहुत बड़ी फ़ख्र की बात है कि उनके बच्चों का तारुफ़ टेलीविज़न पर, नेशनल टेलीविज़न पर कुरान पाक के हवाले से हो रहा है। जी बेटा बिस्मिल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء
الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم وآمنهم من خوف صدق الله العظيم. قاری محمد ذیشان مدرسہ انجمن قمر الاسلام سلیمانیہ کلفٹن سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ ہمارے اگلے کنٹیسٹنٹ ہیں اس مقابلہ حسن قرات کے. اور جی بسم اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاكم الخير. اور میں چاہوں گا کہ ہمارے جو منصفین ذی وقار ہیں وہ نتائج کو مرتب کریں. کچھ ہی دیر میں ہم آپ کی جانب آتے ہیں اور پھر نتائج کا اعلان ہوتا ہے. اور آج اس اعلان کا ذکر ہو رہا ہے جو اعلان نبوت تھا اور پھر اس کے بعد حمایت تھی حضرت خدیجہ الکبریٰ السلام اللہ علیہا کی. لیکن جب بحیثیت زوجہ جو ایام گزرے ان کے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ, وہ تمام جو ہے وہ مشعل راہ ہیں ان تمام خواتین کے لیے جو آج کے دور کی خواتین ہیں. کیا مثال دیتی ہیں حضرت خدیجہ الکبریٰ خواتین کے لیے. میں اس کے لیے نور محمد ربانی صاحب آپ سے التماس کروں گا کہ کردار حضرت خدیجہ الکبریٰ بحیثیت زوجہ رسول, وہ کیا اگزامپلز ہیں جو انہوں نے سیٹل کی عام خواتین کے لیے. نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القران المجيد والفرقان الحميد هن لباس لكم وانتم لباس لهن صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين الرؤوف الرحيم. تمام تعریفیں اللہ سبحانه وتعالى کے لیے اور درود و سلام اللہ کے رسول ہم سب کے آقا ہم سب کے مولا حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمتیں برکتیں عظمتیں ان پر نازل ہوں کہ جن کا ذکر سننا خود میرے رسول کو بڑا پسند ہے, جن کا ذکر کرنا خود میرے رسول کو بڑا پسند ہے, جو ساری زندگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں رہی ہیں اور ان کی ساتھیوں کے پاس رسول جو کچھ بھی بانٹا کرتے تھے تحائف سب سے پہلے ان کو دیا کرتے تھے,
और जिनकी बेटी की सूरत में बीबी को याद किया करते थे, बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद ने एक औरत का और एक मर्द का स्टेटस बयान किया, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुन, तुम मर्द औरत के लिए लिबास हो और औरत तुम मर्द के लिए लिबास हो। बेहतरीन मियाँ बीबी वो होते हैं कि जो दूसरों के अयूब को छुपाएँ, जो दूसरों की गलतियाँ खामियों को छुपाएँ और अच्छाई को बयान करें। मैं एक बात यहाँ अर्ज़ करूँगा, देखिए मियाँ बीबी के रिश्ते के लिए दो चीज़ें बड़ी अहम होती हैं और इस ज़माने में वो नापैद होती जा रही है। एक होता है एहतराम, एक होता है एतमाद। क्या बात, आज जो लड़ाई जो बुनियाद है आज इस ज़माने में जो लड़ाई झगड़े हो रहे हैं उसकी सबसे बड़ी वजह यहाँ एहतराम की कमी है और एतमाद की कमी है। बीबी खदीजा कौन है? मलिकतुल अरब है। इस ज़माने की औरत सोच नहीं सकती जो उस ज़माने के अंदर बीवी का मकाम है। वाह वाह, मक्का से आप अगर इस ज़माने में देखें, मक्का, मदीना, रियाद, शाम, इराक, जॉर्डन, इजिप्ट, शाम, सीरिया, ये एक नक्शा है जहाँ तक बीवी का सिक्का चलता है। वाह, बीवी का नाम उस कैलेबर की औरत घर में आती है। अब लितस्कुनू इलैहा, कुरान कहता है शादी इसलिए करो कि सुकून दें और मेरे रसूल को वो सुकून अता फरमाती हैं। और मर्द को सबसे ज़्यादा सुकून मिलता है वो जहनी और फिक्री मिलता है। जी, जहनी और फिक्री सुकून मिल जाए तो वो बेहतरीन औरत होती है। मेरे नबी अभी वो हैं कि जिन पे कुरान उतरने वाला है, मेरे नबी वो हैं कि जिन पे सख्तियाँ आने वाली हैं, तो ये वो औरत हैं जो सब्र करना भी जानती हैं, जो मुश्किल हालात में शुक्र करना जानती हैं। ये पूरी तैयारी है उस दौर के लिए जो आने वाला है, क्योंकि एक चश्मे तसव्वुर से देख रही है हज़रत खदीजतुल कुबरा कि ये मराहिल है जिसमें मैंने हमराही रहना है रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। रमान साहब, इसी बात को हम जारी रखेंगे, एक मुख्तसर सा वक्फा है, मरहबा सहर। सहर में मरहबा नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान और इस वक्त नताइज का वक्त हो चुका है। वो नताइज जो मुकाबला हुस्न खिरात के हैं, हमारे साथ मौजूद है कारी मोहम्मद फैसल महमूद वड़ाई साहब और कारी सैयद मोहम्मद याहिया जाफरी साहब। सबसे पहले नताइज बताइए जनाब, कितने बच्चे अगले मरहले में जा रहे हैं, एक या दो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दो बच्चे जाएंगे आज। दो बच्चे जाएंगे, माशाल्लाह, नाम बताइएगा जी। तीसरी पोजीशन हासिल की है मदरसा माज़ बिन जबल ने। अच्छा, मदरसा माज बिन जबल से कारी मोहम्मद उमर हमारे साथ थे। कारी मोहम्मद उमर आगे आ जाइए, आपकी तीसरी पोजीशन है और दूसरी पोजीशन हासिल की है कारी अमीर हमजा। कारी अमीर हमजा फैजान मदीना पुरानी सब्जी मंडी, सेकंड पोजीशन, और बहुत मुश्किल मरहला आ गया, अब तो पता ही नहीं चलेगा कि कारी मोहम्मद ईशान जी मदरसा अंजुमन कमरुल इस्लाम सुलेमानिया क्लिफ्टन ने पहली पोजीशन। आ जाइए कारी मोहम्मद ईशान, आपके साथ तहफ जाएंगे, खसूसी तहफ गार्ड बासपति की जानिब से और जितने भी हमारे आज के पार्टिसिपेंट हैं सबके साथ जाएंगे तहाइफ, मुगलिया के, मारूफ स्वीट्स के, दमतल स्वीट्स के और गोबीज़ की जानिब से आज के मुकाबले के विनर के लिए गिफ्ट हैम्पर है। लेकिन साथ ही जो अगला मरहला है वहाँ बड़े इनामात आपके मुंतजर हैं, लेकिन ये इससे बड़ा कोई इनाम आपके लिए हो नहीं सकता कि आपका यही तारुफ है। आप सलामत रहें, बहुत बहुत शुक्रिया जी नाज़रीन। और इसके बाद वो खुशबू जो हमारे सेट पर उठती है और हमारी जो है वो भूख को जो है और चमका देती है, क्योंकि सहर का जो अहतमाम है वो हमारी बहुत प्यारी शेफ सबीन की जिम्मेदारी है। हम सबीन की जानिब चलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या तैयार कर रही हैं आज सहर के लिए? मैं आज यहाँ पर बर्गर बना रही हूँ। बर्गर? जी, बर्गर बना रही हूँ, ठीक है, और साथ में उसके फ्रेंच फ्राइज हैं, ऑमलेट बनेगा और साथ में पराठे होंगे। यानी आपने तो यानी देसी और अंग्रेजी दोनों आइटम जो है वो साथ साथ कर दिए। जी बिल्कुल, क्योंकि ज़रूरी है कि बच्चों का भी ख्याल रखा जाए और बड़ों का भी, तो मैं इसीलिए बर्गर साथ में बर्गर के पराठा और ऑमलेट बनाऊंगी और बर्गर और फ्रेंच फ्राइज बना रही हूं। अच्छा, जो बर्गर आप बना रही हैं वो जो सुर्ख और जर्द रंग के मल्टीनेशनल कंपनीज के
बर्गर्स हैं उनके मुकाबले में ये बर्गर बच्चों को पसंद आएगा, इसकी रेसिपी ऐसी है? जी बिल्कुल आएगा, क्योंकि ये महम फूड के बर्गर पैटी यूज़ कर रही हूँ और इस्तेमाल कर रही हूँ, और साथ में जो फ्रेंच फ्राइज हैं वो भी महम फूड के हैं। ठीक है, बहुत दुरुस्त। तो अब इसकी रेसिपी जो है वो तो हमारे लिए बहुत अहम हो गई। जी बिल्कुल, मैं आपको रेसिपी शेयर करूँगी, और साथ में जो इसमें हम मायनेस इस्तेमाल कर रहे हैं, केचप इस्तेमाल कर रहे हैं, वो हमारा मलका फूड वालों का है। अच्छा, मलका फूड्स का केचप भी है? जी बिल्कुल। फैसल भाई आपका क्या क्या है? अच्छा ठीक है, क्योंकि इनकी स्पेशलिटी केचप की है कि हम आम केचप इस्तेमाल करते हैं तो उसमें एक लेयर सी आ जाती है, लेकिन इनके केचप अगर बगैर फ्रिज के हम बाहर रखते हैं तो वो वैसी ही फ्रेश रहता है जैसे फैसल भाई हमेशा फ्रेश रहते हैं। जी जब मिले फ्रेश होते हैं। मैंने खैर उन्हें देखा नहीं है, आपको ज्यादा अंदाजा होगा, लेकिन जा, ये कि मैं तो उनका फूड इस्तेमाल कर रही हूँ जो मैं हाँ नहीं बिल्कुल बिल्कुल नहीं बहुत अच्छा है। और आप रेसिपी अभी शेयर कर रही हैं, हम आपके पास दोबारा आए? मैं इसके बाद शेयर करती हूँ, जरूर थोड़ी सी रेडी कर। बिल्कुल, लेकिन मेरी जो है वो बड़ी गहरी निगाह है इस बर्गर पे, और मैं एक नहीं दो खाऊंगा। बिल्कुल, ये मैंने आपको पहले से बता दिया। देखिए जी, कमाल है कि जी बर्गर जो है वो भी बन रहा है शहर में, इसलिए कि बच्चों की अपनी अपनी पसंद होती है और उसको भी मलूज़ खातिर रखा है। आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं उस मौजू पे कुछ सना का हवाला शामिल करते हैं। हमारे साथ बड़े हमारे अच्छे दोस्त नवीद मज़हर मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि अगर आप नवीद मज़हर साहब कुछ अता करें और कलाम भी कुछ इस तरह का हो। यकीनन आप तो बर मौका बर महल वैसा ही कलाम पढ़ते हैं, अगर कोई मनकिबत हो जाए हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के लिए मखसूस हैं कि जो आलमीन का परवरदिगार है। दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर कि जिनसे नस्बत पाकर दुरूद ने फजीलत पाई। बिस्मिल्लाह। बिला ताखीर हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा की शान में एक कलाम के चंद अशआर पेश करने जा रहा हूँ, समाअत कीजिएगा। है सबसे जुदा आपकी ये शान खदीजा, है सबसे जुदा आपकी ये शान खदीजा, है सबसे जुदा आपकी ये शान खदीजा, हैं आप मोहम्मद की दिलो जान खदीजा, हैं आप मोहम्मद की दिलो जान खदीजा। टुकड़ों पे तेरे सारे मुसलमान पले हैं, टुकड़ों पे तेरे सारे मुसलमान पले हैं, भूलेगा न इस्लाम ये एहसान खदीजा, भूलेगा न इस्लाम ये एहसान खदीजा। और शेर देखिएगा, है हद फजाइल ये कि तू मलिकाए अरब है, हद ये फजाइल कि तू मलिका है अरब की, शोहर है तेरा दीन का सुल्तान खदीजा, शोहर है तेरा दीन का सुल्तान खदीजा। इस कलाम का बहुत ही खूबसूरत शेर पेश कर रहा हूँ, सुनिएगा। खुद उम्मे अभी गाभिन हैं कहती हैं मादर, खुद उम्मे अभी गाभिन हैं कहती हैं मादर, क्यों तुम पे फजाइल न हो कुर्बान खदीजा, क्यों तुम पे फजाइल न हो कुर्बान खदीजा। मक्ता देखिएगा, खुद अपनी ही मिदहत के लिए चुन लिया मुझको, खुद अपनी ही मिदहत के लिए चुन लिया मुझको, है जिल्ले रजा पर तेरा एहसान खदीजा, है जिल्ले रजा पर तेरा एहसान खदीजा।
اللهم صل وسلم ایک منقبت بارگاہ خدیجۃ الکبریٰ السلام اللہ علیہا میں, اور میں بہت شکر گزار ہوں قاری صاحبان آپ کا کہ آپ منصفین ذی وقار کی حیثیت سے ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور سبین آپ تیار رہیے, میں برگر پہ نگاہ رکھے ہوئے ہوں, ٹھیک ہے نا جی, میں نے آپ کے پاس ضرور آنا ہے. اور ناظرین کرام, جس عنوان سے ابھی منقبت پڑھی جا رہی تھی تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ منقبت تو فضائل و مناقب کا حوالہ ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ کچھ مصائب کا حوالہ ہو تو اسے نوحہ یا سلام کہا جاتا ہے. اور میں اب مصائب کے عنوان کی طرف آ رہا ہوں کہ وہ کیا صورت حال تھی جب شابیہ ابی طالب میں وہ سختیاں تھیں, اور ان سختیوں کی ہی جو ہے وہ دوران میں جناب خدیجۃ الکبریٰ السلام اللہ علیہا کا وصال بھی ہوا. میں علامہ جواد صاحب آپ سے چاہوں گا کہ اس پہ ذرا روشن ڈالے کہ وہ کیا واقعات تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آغا صاحب دیکھیے, بات یہ ہے کہ جن کو فضائل پروردگار بہت زیادہ عطا کرتا ہے تو پھر ان کے مصائب بھی اتنے ہوتے ہیں. اللہ, یہ یوں کہوں کہ جن کے رتبے بلند کرتا ہے ان کو آزماتا بھی پروردگار بہت ہے. ام المومنین جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کو یہ شرف حاصل ہوا کہ آپ کاشان نبوت میں خاتون اول قرار پائیں, اور رہتی دنیا تک آپ کو ام المومنین کا شرف حاصل ہے. جو وقت آپ نے شیبی ابی طالب میں خصوصیت کے ساتھ گزارا, یہ وقت وہ تھا کہ جہاں مکے میں محاصرہ ہے اور تمام قسم کے سماجی تعلقات کو رسول اللہ سے قطع تعلق کر لیا گیا ہے. بالکل. اور ہر طرف سے ایک حبس کی کیفیت, سوشل بائیکاٹ جسے کہا جا سکتا ہے. بالکل آپ نے صحیح لفظ استعمال کیا. اس کیفیت میں جناب خدیجہ, اب دیکھیں پریکٹیکلی مثال ہے, ایسی کیفیت میں عورت اگر مرد کا ساتھ چھوڑ دیتی ہے, اس کا مطلب وہ اس کی شریک حیات نہیں ہے اس کے حقیقی معنوں کے اندر. لیکن ایسی صورت میں اگر کوئی خاتون اپنے شوہر کا ساتھ دے رہی ہے تو اس کا مطلب وہ واقعتاً اس رتبے کو, اس مقام کو پورا کر رہی ہے. شیب ابی طالب میں زہریلی گھاس تک کھا کر جناب خدیجہ نے گزارا کیا, اور مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ وہی گھاس آپ کی پھر علالت کا سبب بنی, اور آہستہ آہستہ جسم میں زہر سرایت کرتا رہا. اور ایک وقت وہ آیا کہ جناب خدیجہ الکبریٰ, جناب خدیجہ الکبریٰ دنیا سے پردہ فرما جاتی ہیں, اور رسول اللہ اپنے اس تحریک میں اسلام کے اس کارگر میں تنہا رہ جاتے ہیں, اور پھر وہ سایہ جناب زہرا کے سر سے بھی اٹھ جاتا ہے, اور مومنین کے سر سے شفقت کا سایہ اٹھ جاتا ہے. جناب خدیجہ کی زندگی رہتی دنیا تک مسلمانوں کے لیے, مومن کے لیے صبر کا درس ہے کہ کسی صورت میں بھی اسلام پر اور ایمان پر سودا نہیں کرنا, چاہے جان چلی. کیا اچھی بات ہے. اور اسی کے ساتھ ہم مختصراً چاہیں گے روانی صاحب آپ سے, کیونکہ آپ خانوادہ سادات سے ہیں, آپ یہ بتلا دیجئے کہ کس طرح رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کو یاد کیا کرتے تھے مختصراً. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی اسلام کس طرح یاد کرتے تھے کہ جب آپ مدینہ تشریف لاتے ہیں, کوئی جانور ذبح کرتے ہیں اور گوشت تقسیم کرتے ہیں, تو صحابہ کو سب سے پہلے تلقین یہ ہوتی ہے کہ فلاں کے گھر میں جانا اور یہ فلاں کو دینا, کیونکہ وہ میری بیوی خدیجہ کی دوست ہے. اللہ, یعنی مرحومین کے دوستوں کا خیال رکھنے کا اور ان کو یاد کرنے کا ایک حوالہ بھی ملا, اور واہ اتنی محبت کرتی تھی. اور جب ازواج مطہرات کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تذکرہ کرتے تھے, آپ فرماتے تھے میں اس کو کیسے بھول جاؤں. جب لوگ ساتھ چھوڑتے تھے تو وہ ساتھ دیتی تھی, لوگ تکلیف دیتے تھے تو وہ راحت دیتی تھی, لوگ مال روکتے تھے تو وہ مال عطا کرتی تھی, لوگ باتیں سناتے تھے تو وہ دل جوئی کرتی تھی, لوگ غم دیتے تھے تو وہ غم خساری کرتی تھی, وہ غم بانٹتی تھی. وہ میں اس کو کیسے بھول جاؤں, کیسے بھول جاؤں. اور میں آپ کو دکھاؤں, یہ بی بی خدیجہ کا یہ مقام مرتبہ ہے کہ وہ سارن لے کے آ رہی ہیں تو جبرائیل امین آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے نبی علیہ السلام, اللہ کا سلام بی بی خدیجہ کو دے. کیا کہنے, یہ بہت بڑی منزل ہے کہ اللہ سلام بھیجے اس بی بی پر, ہم بھی سلام بھیجتے ہیں. اور یہ سلام عقیدت ہے, مرحبا سحر جاری ہے, اور ذکر خدیجۃ الکبریٰ بھی جاری ہے. بخشش کا مہینہ مرحبا رمضان ہے رحمان کی رحمت کا مہینہ. جی مرحبا سحر میں میں آپ کا میزبان, اور ناظرین آپ ایک موضوعاتی گفتگو بھی سماعت کر رہے ہیں, اور ایک انتہائی ذی وقار مہمان ہمارے ساتھ موجود ہوئی ہیں. ان کے لیے یہ کہنا کافی ہوگا کہ مدحت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تاریخ اگر اردو زبان میں پاکستان اور انڈو پاک میں مرتب کی جائے اور ان کا نام حذف کر دیا جائے بالفرض, تو اسے نامکمل ہی قرار دیا جائے گا.
اس لیے کہ خواتین ثنا خانوں میں آج دور حاضر میں یہ سب سے سینئر ثنا خواں ہیں اور عرصہ ایک زمانے سے جو ہے وہ جرنلزم کے ساتھ منسلک رہیں، مارکیٹنگ کرتی رہیں، اور آج بھی جب بھی ثنا کی کوئی محفل ہوتی ہے تو پورے آداب کے ساتھ اور پورے آداب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے آتی ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ وہ ذی وقار ہیں کہ جن کے آنے سے بہت ساری نوجوان ثنا خواں اپنی اصلاح کا بھی حوالہ لے لیتی ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں تابندہ لاری صاحبہ، السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ ابا آپ کو دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے اور آپ ایسی اسمارٹ نظر آتی رہے۔ اور میں بھی آج پہلی بار سمجھو رمضان ٹرانسمیشن میں پہلی بار جو آئی ہوں ادھر ہی آئی ہوں۔ واہ واہ واہ، یہ آپ کا خاص جو ہے وہ سچ نیوز کے ساتھ حوالہ ہے۔ بالکل بالکل جی، اس رمضان میں آپ نے خصوصی طور پر پہلی مرتبہ ہمارے پاس یہ تشریف آئیں، اور ساتھ ہی ہم شیف سبین کی جانب بڑھیں گے۔ اس میں میرا ذاتی لالچ بھی شامل ہے، ہر چند کہ مجھے جو ہے وہ ایک ہوکا سا اٹھ رہا ہے کہ جی وہ برگر بن رہے ہیں۔ تو جی سبین بتائیے کہ کہاں تک پہنچی تیاری؟ جی بالکل، میں برگر جو ہے وہ تیار ہیں، بالکل میں دکھا دوں اپنے ناظرین کو۔ ارے واہ، یہ اس کے ساتھ کون سے سبز رنگ کے پتے ہیں؟ یہ سلاد کے پتے کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن ہم نے اس میں برگر جو پیٹی ہے اس کے ساتھ ہم نے اس میں آئس برگ استعمال کیا ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اور ساتھ میں کیچپ ہے، مائنس ہے، جو ہم نے گھر میں بنائی تھی، گھر میں تیار کی تھی، اس کی جو ریسیپی ہے وہ پھر میں آپ کو، آپ میرے پیج پہ سے بھی لے سکتے ہیں، لیکن یہ کہ کیونکہ ٹائم کم ہے اور چیزیں بہت زیادہ ہیں۔ اچھا فرینچ فرائز کا بتا دوں کہ فرینچ فرائز جو نارملی ہم گھر میں کاٹتے ہیں بناتے ہیں تو وہ کچے رہ جاتے ہیں، تو فرینچ فرائز بنا کاٹے جب میں نے کاٹنے کے بعد اس کو ہلکا سا بوائل کر لیں، بوائل کرنے کے بعد آپ اس کو ایک خشک کپڑے پہ نکال دیں، اس کے بعد آپ اس کو جب فرائی کریں گے تو یہ اندر سے آلو جو ہیں وہ نرم رہیں گے، کرسپی ہونے کے بعد جب اندر سے آپ آلو فرینچ فرائز کھاتے ہیں بچے تو وہ کچے رہ جاتے ہیں، تو ہم اس کو اگر پہلے سے بوائل کر لیتے ہیں ہم اس کو فریزر میں فریز بھی کر سکتے ہیں تاکہ ہمیں فوری طور پہ جب بھی بچوں کی ڈیمانڈ آئے تو ہم اس کو بنا کے دے سکتے ہیں۔ کیا بات ہے کیا بات ہے۔ اچھا ساتھ یہ ایک ذیلی سوال ہے، اور وہ اس لیے ہے کہ میں آپ سے جو ہے وہ فیض لینا چاہ رہا ہوں، علمی فیض لینا چاہ رہا ہوں۔ یہ لفظ برگر جو ہے یہ کھانے سے تو تعلق رکھتا ہے، لیکن ایک مخصوص قسم کے بال کٹوا لیے جائیں اور لباس پہن لیا جائے تو اسے بھی کہتے ہیں یہ برگر ہے، وہ کیا ہوتا ہے؟ یہ تو ویسے کسی ماڈل سے پوچھنا چاہیے۔ اچھا اچھا جی، لیکن یہ کہ ہم بھی بچپن سے سن رہے ہیں کہ آپ فارن کنٹریز میں لوگ کہتے ہیں برگر آ گیا، تو آئی تھنک شاید برگر جو ہے وہ اسی کو دیکھ کے کہتے ہیں کہ انہوں نے بال کٹوا لیے، کٹورا کپ کوئی برگر کی طرح۔ یہ اچھا آپ نے بتایا، یہ اچھی اختراع ہے بھائی، واہ واہ۔ لیکن اس میں کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی نا صحیح طریقے سے حجامت نہیں بن پاتی، وہ برگر کے بجائے بن کباب بن جاتے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے۔ جی بالکل۔ تو ناظرین کرام، شیف سبین نے جو ہے وہ برگر کی تیاری کی ہے، سحر کا اہتمام ہے تمام ان خواتین کو جو ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں گھروں میں سحری کا اہتمام کر رہی ہیں، میری جانب سے سلام ہے، اس لیے کہ آپ، میں علماء کرام سے اس بات کی تصدیق لوں گا کہ آپ ایک عام روزہ دار کی حیثیت سے جو روزہ اختیار کرتا ہے اس کے مقابلے میں زیادہ اجر و ثواب کا مستحق ٹھہرتی ہیں، کیونکہ آپ اپنے سوا اور لوگوں کے بھی سحر کا اہتمام کرتی ہیں اور ان کے روزے کے اختیار کرنے میں معاون و مددگار بنتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام بہنوں کو اور ہماری بیٹیوں کو، ماؤں کو سلامت رکھے۔ آج ہم ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کے عنوان سے جس شخصیت کو عنوان بنا کر یہاں بزم عقیدت سجائے بیٹھے ہیں، اس بزم عقیدت میں اس ذی وقار کا، اس ایک ایسی قداور شخصیت کا ذکر ہے، حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا۔ لیکن نہ جانے کیوں میرے جی میں آ رہا تھا کہ خانوادہ سادات سے آپ کا تعلق ہے، نور محمد رحمانی صاحب، اور آپ کے والد فخر السادات قبلہ حکیم سید محمد سرفراز احمد صاحب، پھر آپ کا دربار ہے دربار سرفرازیہ کاٹھور، تو وہ جو ایک پورا حوالہ ہے آپ کا کہ جو ایک پورا صوفی رنگ بھی آپ کے پاس موجود ہے، یہ جس طرح تسلسل چلتا ہے ایک نسل سے دوسری نسل تک، ذرا یہ بیان کیجئے گا کہ خدیجۃ الکبریٰ کا یہ تسلسل جناب سیدہ میں کیسے نظر آیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت اچھا سوال، اور میں اس کو قرآن مجید فرقان حمید سے اس کو نسی قطعی سے، جی نسی قطعی سے اس طرح فیض میں آپ کو بتاؤں، سورہ بقرہ، جی سورہ بقرہ میں جو ہے گائے کا تذکرہ ہے، وہ ایک اللہ کے نیک بندے، ایک اللہ کے ولی کی تھی جس کو اللہ نے فیض کے ذریعے اپنے بیٹوں میں منتقل کیا۔ واہ، جب دنیاوی فیض منتقل ہوتا ہے تو یہ تو روحانی فیض ہے، کیا کہہ رہے ہیں، اور روحانی فیض جب منتقل ہو جائے اور بیٹی بھی کامل ہو یا بیٹا بھی کامل ہو تو وہ کامل و اکمل ہو جاتا ہے۔ کیا بات، کیا تو بات، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اندر وہ تمام قابلیت تھی جو ایک ماں میں ہونی چاہیے تھی،
जो एक बेटी में होनी चाहिए थी, जो एक बीवी में होनी चाहिए थी, वाह वाह, ये आज रहती दुनिया तक। अगर आज किसी को उठाना हो कि ये बताइए कि बेहतरीन बीवी कौन है, तो कहा जाएगा वो फातिमा, क्योंकि तरबियत का शाहकार खतीजा है। क्या बात, क्या बात है। अच्छी माँ कैसी है, वो माँ ऐसी है कि आखिरी जमाने का इमाम भी उनसे तरबियत लेकर आएगा। क्या बात, क्या बात है, माशाल्लाह। वो ऐसी हस्ती हैं, क्योंकि बीबी खतीजा काबा भी नाज करता है कि काबे की हिफाजत करने वाले उनके बतन से हैं। हाँ हाँ हाँ। कुरान भी नाज करता है कि मुफस्सिर, जो आयमतुल मुफस्सिर हैं, वो भी उनके बतन से हैं। किरात भी नाज करती है कि कुर्रा भी उनके बतन से हैं। वाह वाह। बीबी खतीजा पर नात भी नाज करती है, क्योंकि नात बचाने वाले हुसैन भी उनके वतन से हैं। क्या बात है, क्या। एक और कदर मुश्तरक है कि दोनों बीबियों का, जब तक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़द में रहीं हज़रत खदीजा, दूसरा अक़द नहीं किया। और ऐसे ही जनाब सैयदा का भी रहा, बिल्कुल ऐसे ही। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने सैयदना अली हैदर कर्रा, यहाँ एक बात और अर्ज़ करना चाहूँगा जी, मैं यहाँ बात कर रहा था, हो सकता है शायद कोई इससे इनकार कर, लेकिन कम अज़ कम मरीज़ आती रहा है जी। रुए ज़मीन पर 25 साल की मेरे आका की उम्र मुबारक है, ज़हनी हम आहंगी और जो एक 25 साल की जो नौजवान की ज़हनी आबियारी और फ़िक्री आबियारी होती है, उस और कुरान के मुताबिक लितस्कुर अलैहा, इस रुए ज़मीन पर कोई था ही नहीं कि जो मुस्तफ़ा की ज़हनी आबियारी जब हो रही हो कोई साथ दे। इसी तरह बाबुल इल्म के लिए कोई रुए ज़मीन पे था ही नहीं। क्या कहने, यानी ये कोई इसमें अशकाल ही नहीं है, कोई सूरत दूसरी थी ही नहीं। क्या कहने भाई, वाह वाह, माशाल्लाह। रामानी साहब आप सलामत रहें। मैं अलामा साहब आपकी जानिब आऊँगा और मुख्तसरन मैं आपसे चाहूँगा कि आप ये बयान फरमा दें कि जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्ला अलैहा, ये कैसा कमाल है कि खदीजतुल कुबरा ने जिस बीबी की तरबियत की, वही बीबी आगे चल कर अफजल है अपनी वालिदा से, यानी वो अकमल होने की एक और मेराज पर है। तो बीवी की शान में चंद जुमले ताकि रूह को एक सुकून आ जाए। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। यकीनन ऐसा ही है, देखिए अगर देखा जाए तो जनाबे खदीजा सलामुल्लाह अलैहा माँ होने के एतबार से यकीनन अफजल हैं, बल्कि ये वो वाली बात है जो उलमा ने अपनी किताबों में लिखी है। मुल्ला अली क़ारी हनफ़ी ने भी अपनी किताब में इसको वजाहत से लिखा कि जनाब खदीजा मिन हैसुल उमूमा, यानी माँ होने के एतबार से तो जनाब ज़हरा से अफजल हैं, लेकिन अगर कायदे के अतबार से देखा जाए तो जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा अपनी माँ जनाब खदीजा से भी अफजल हैं। और उसकी दलील जो इमाम सुबकी ने अपनी किताब में बयान की, जो अपनी जिसको मुल्ला अली क़ारी नकल किया, वो ये है कि लिअन्नहा बज़अतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि फ़ातिमा मुस्तफ़ा का टुकड़ा है, और जब कायनात में हुजूर से अफजल कोई नहीं है तो फिर जनाब फ़ातिमा ज़हरा से अफजल कोई कायनात में खातून नहीं हो सकती। लिहाजा इस कायदे के तहत देखा जाए तो ये वो अजीम बीवी है कि जो अपनी माँ से भी अफजल है। और क्या एक जुमला कह के बात खत्म कर दूँ, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जैसे भी क़िबला मुफ्ती साहब ने बयान फरमाया कि आखिरी इमाम भी उन्हीं का तरबियत याफ्ता है। दुआए नदुबा के अंदर इमाम मेहदी का जब तारुफ होता है तो कहा जाता है ए नबन खदीजतुल कुबरा, कहाँ है वो जो खदीजतुल कुबरा का बेटा। क्या बात है, क्या खास तारुफ है कि बीवी के नाम से तारुफ करवाया जाता है। सैयदा का जिक्र किया, सैयदा वो है जो रहमत है उसके लिए जो रहमत लिल आलमीन है, और जिनके हाँ जन्नत है उनके लिए जो जवानाने जन्नत के सरदार हैं, और जो निस्वे ईमान है उसके लिए जो कुल्ले ईमान है। आप दोनों हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया, रमानी साहब ख़ास तौर पे आपका और क़िबला आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद लौट कर आएंगे, हमारे साथ मौजूद हैं ताबिंदा लारी और फिर सना की महफिल सजेगी। मरहबा नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान और आज मेरे साथ एक साथी मेज़बान भी मौजूद है, आगा सैयद अली शिराज़ी। और इस शहज़ादे को अपने हमरा रखने की वजह ये थी कि मैं जब यहाँ लेकर आया तो ताबिंदा आपा देख रही थी कि बच्चा मौजूद है आपका सेट पे, और यहाँ पर वसीम अब्बासी साहब और अज़ीज़ुद्दीन खाकी साहब, तो इन सब ने कहा कि जिस तरह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बच्चों से प्यार किया करते थे, हम एक रिवायत कायम करें कि आपने बच्चों को कहीं से रोकना नहीं है, उनको अपने हमरा बिठाना है, और ये भी एक सुन्नत है जिसका आपने अहिया करना है। आज का जो मुकाबला है हुस्न नात है, कौन बनेगा सच की आवाज़, इस आवाज़ के लिए
मैं चाहूँगा कि आज मुनसिफ के तौर पर हमारी मेहमान मुनसिफ और ज़ीवकार वाजिब उल एहतराम और नातिय अदब का एक रोशन सितारा मोहतरमा ताबिंदा लारी हमारे साथ मौजूद हैं। आपका बेहद शुक्रिया। और अजीज़ुल खाकी साहब और वसीम अब्बासी साहब, आपकी इजाज़त से पहले सना खान को हम दावत दे रहे हैं। जी मोहम्मद अनस खलीली जी, बिस्मिल्लाह। बहुजूर सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम। उनकी महक ने दिल के उनचे खिला दिए हैं। उनकी खलीली। मैं आपका दोबारा नाम अनाउंस कर रहा हूं और इसके बाद दूसरे हमारे जो कंटेस्टेंट हैं वो हैं बिलाल रज़ा कादरी। बिलाल रज़ा अत्तारी, आप आइए और आकर सना का हदिया पेश कीजिए बारगाह रिसालत बाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। और आप देख रही हैं कैसा टैलेंट है माशाल्लाह। एक तो ये कि इंतखाब कलाम बुनियादी में नज़दीक सबसे अहम ये क्या अच्छी बात है। आप नात का जो पढ़ने का तरीका है ना, सुकून इत्मीनान, हाँ इतना मीठा पड़ा, रचाव बहुत था, बहलावे भी लिए तो बहुत अच्छे लिए, बहुत अच्छे लिए, नोट क्या बात है, बहुत समझ गया। वसीम भाई क्या कहते हैं जी, माशाल्लाह आवाज पर मुकम्मल कंट्रोल था और कोई जगह ऐसी नहीं थी जो कच्ची लगी, सुर से खाली हो। क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात जी। बिस्मिल्लाह। हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है,
सारी बहार आप से है, मैं बेकरार था मेरा करार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी गुनाहगार हूँ आका, बड़ी नदामत है गुनाहगार हूँ आका, बड़ी नदामत है करुण से बख्शिद मौला, बड़ा उदास हूँ मैं हुजूर मेरी तो सारी बहार। मोहम्मद हसीब खलीली, मैं चाहूँगा आप आएँ और सना का हदिया बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश करें। ये भी खलीली हैं और मालूम ये हुआ है दोनों भाई हैं, भाइयों का मुकाबला हो गया है। आज आज जो है बनो सच की आवाज़ में दो भाइयों का मुकाबला जी। एक मुख्तसर वक्फा, वक्फे के बाद लौट कर आते हैं। मरहबा नाजरीन, मैं आपका मेज़बान आपके हमरा और मुकाबला है हुस्न नात का और हमारे अगले कंटेस्टेंट हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद हसीब खलीली जी। बिस्मिल्ला। ऐसा तुझे खालिक ने तरहदार बनाया, यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया, कौनैन बनाए सरकार की खाते, कौन ने बनाए गए सरकार खाते तुम्हें सरकार बनाया।
मैं चाहूँगा अज़ीज़ुद्दीन खाकी साहब, आपके पास नतायज आ चुके हैं मोहम्मद वसीम अब्बासी साहब की जानिब से भी और आपा की जानिब से भी, तो आइए नतायज अनाउंस कर दीजिए जी। माशाल्लाह हम तीनों के, देखिए कि आपा भी वहाँ बैठी हुई हैं और तीनों के नतायज बिल्कुल मुख्तलिफ नहीं है, एक ही है। क्या कहने जी जी। और आज दो नातखां अगले मरहले के लिए मुंतखब किए गए, वाह वाह, इनमें मोहम्मद अनीस खलीली और वही हुआ दोनों भाई अगले। क्या कहने भाई, खलीली बिरादरान आ जाए जी माशाल्लाह। मैं कतक और इनके हमारा आप भी आ जाइए कहना जरूरी समझता हूँ कि ये जो मोहम्मद असीफ खलीली हैं, इनसे दरख्वास्त ये करूँगा कि जो बहुत ज़्यादा बेटा आप सुर लगाने की कोशिश कर रहे हैं, क्लासिकल काम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, वो उतना ना करें, जितना आपका गला और जितनी इस नात में गुंजाइश है उतना काम करें, इंशाल्लाह बहुत तरक्की करेंगे जी। वो आपकी इस बात से ऐसी हज़रात तफन्नुन याद आ गया, एक बड़े सीनियर सना खाए, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, उन्होंने अपने किसी शागिर्द को कहा कि इससे थोड़ा सा और आगे जाएँ, तो उन्होंने सुर लगाया वो उस तरह नहीं लगा, तो उसने कहा जी उस्ताद जी नहीं लग रहा, बोला आप आगे रक्षा करवा लीजिएगा, जहाँ तक जा सकते हैं वहाँ तक जाए। अच्छा जी, आप तीनों के लिए जो है वो तहाइफ हैं जो आपके साथ जाएंगे, गार्ड बासपति की जानिब से आपके लिए गिफ्ट हैम्पर हैं, और फिर उसके बाद आपके साथ जो है वो जाएगा मुगलिया का और बारूफ स्वीट्स के तहाइफ जाएंगे, लेकिन गोबीज़ का एक गिफ्ट हैम्पर जो है वो आप दोनों के साथ जाएगा, क्योंकि आप आज का मुकाबला जीते हैं, अगले मरहले में आपके लिए और इनामात हैं। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आज आपने रूह को ताज़ा किया, मज़ा किया कि फाइनल में जीतने वालों को हबीब ऑयल की जानिब से इनामात मिलेंगे। क्या बात है जी, हबीब ऑयल मिल्स की जानिब से इनामात दिए जाएंगे, और यकीनन वो इनामात जो है वो इस तरह से दिए जाएंगे कि उनको पजीराई मिलेगी। मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ आपकी यहाँ आमद का, अज़ीज़ुद्दीन खाकी साहब आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, और आपका भी बहुत शुक्रगुजार हूँ। जाते जाते हम सिर्फ इतना कहेंगे कि एक सना का एक शेर होगा, आपकी समातें होंगी, और इंतहाई सहर का वक्त हुआ चाहता है कराची उसके मसाफात में, बिस्मिल्लाह। महबूब न होगा न कहीं है, बेशक बेशक, वाह वाह, बैठा है चटाई पे मगर अर्श नशीं है, दिल गिरिया को ना आ